हमारे चैनल ज्ञान विशेष को सब्सक्राइब करो, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करके हमारी वीडियो सबसे पहले देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं ईश्वर सोलंकी ज्ञान विशेष चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको अड़ूसा के गुणों की जानकारी दे रहा हूँ। संस्कृत नाम उसका वासक, आटूषक, सिंहास्य और वसिका है तथा हिंदी नाम उसका वासा, अड़ूसा और विसोटा है। गुजराती में उसको अरडूसी से जानते हैं। ये एक पौधा होता है, लगभग सारे भारत में ये मिल जाएगा। ये झाड़ियों के समूह में उगते हैं और झाड़ीदार होते हैं। इसके पत्ते 3 से 5 इंच तक लंबे होते हैं और पुष्प श्वेत वर्ण के लगते हैं। और पुष्प इसके मंजरियों में आते हैं। पुष्प लगभग दिसंबर और जनवरी के आसपास लग जाते हैं, पूरी तरह खिल उठते हैं। अड़ूसा का पौधा सर्वत्र प्रसिद्ध है। इसमें श्वेत और श्याम 2 जाति में होते हैं। श्वेत अरडूसा का वर्ण श्वेत होता है, जबकि काले अरडूसी का वर्ण काला होता है। अड़ूसा के पौधे लगभग 6 फीट तक बढ़ते हैं। इसके गुण के बारे में हम जाने तो ये बहुत ही लाभकारी पौधा है। वात कारक है, स्वर के लिए बहुत उत्तम औषधि है। ये हृदय के लिए बहुत ही गुणकारी है। ये कफ, पित्त, रक्त विकार, तृष्णा, श्वास, खांसी, ज्वर, वमन, प्रमेह और कोढ़ रोग का नाश करता है। क्षय के लिए तो ये रामबाण औषधि है। श्वसन क्रिया पर इसकी मुख्य क्रिया होती है। ये कफ को पतला करके बाहर निकाल फेंकता है। यदि कफ के साथ रक्त भी आता हो तो इसके सेवन से तुरंत बंद हो जाता है। ये परम रक्त शोधक पौधा है। ये छोटी रक्त वाहिनियों को संकुचित करता है। अड़ूसा स्वर के लिए बहुत ही उत्तम माना गया है। ये कफ, पित्त, रक्त विकार और खांसी को मिटाता है, श्वास को मिटाता है। दोस्तों, अड़ूसा कफ के असंख्य रोगों का भक्षक है, इसीलिए संस्कृत में उसे सिंहास्य कहा गया है। सिंहास्य का अर्थ होता है सिंह का मुख। वासायाम विद्यमानाया मासायाम जीवितस्य रक्त पित्ती क्षयी काशी किमर्थव सिद्धति। अर्थात जिनको जीने की चाह होती है, जीने की इच्छा रखने वाले अड़ूसा विद्यमान हो तो फिर रक्त, पित्त, क्षय और खांसी के रोग वाले क्यों पीड़ित होते हैं। इसकी छाल कड़वी होती है। इसकी छाल, पत्ते, दीपन और रेचक और आम का नाश करने वाले हैं। इसके यही गुणों से पुरानी संग्रहणी पर उसका विशेष उपयोग होता है। दोस्तों, बुखार के बाद जो कमजोरी महसूस होती है शरीर में, उसको दूर करने के लिए उसका बहुत ही प्रयोग किया जाता है। जिसको किसी भी प्रकार की खांसी हो, पुराने से पुरानी खांसी हो, ये मिटा देगा। उसके लिए क्या करना है, इसके पत्तों का रस निकाल लीजिए। 1 चम्मच लगभग इसका रस ले और साथ में अदरक और शहद मिला ले और 1-1 चम्मच इस रस का हम 3 से 4 दिन नित्य सेवन करें तो किसी भी प्रकार की खांसी हो वो बैठ जाएगी, मिट जाएगी। इसके पत्तों का 20 से 30 मिलीग्राम की मात्रा में उसके पत्तों का रस निकालें और थोड़ी छोटी पीपल लगभग 1 ग्राम मिलाकर पीने से जीर्ण, काश, श्वास और क्षय रोग में बहुत ही लाभ मिलता है। इसके पंचांग को सुखाकर चूर्ण बना लिया जाए और नित्य 10 ग्राम इस चूर्ण का सुबह शाम फंकी के रूप में उसका सेवन किया जाए तो निश्चित ही किसी भी प्रकार का श्वास हो मिट जाएगा। अड़ूसा के साथ धनिया, गिलोय, पीपल, सौंठ तथा रिंगणी के 10 से 20 मिलीग्राम के क्वाथ बनाकर उसमें 1 ग्राम मिर्च का चूर्ण मिला ले और दिन में 3 बार उसका सेवन किया जाए तो किसी भी प्रकार का श्वास रोग निश्चय ही मिट जाता है। दोस्तों, इसके पुष्प बहुत ही सुंदर श्वेत वर्ण के लगते हैं। इस पुष्प को ले ले और उसको साया में सुखा ले और उसका पाउडर बनाकर थोड़ा उसमें गुड़ मिला ले और उसकी गोली बना ले। जब सिर में दर्द शुरू हो तब एक गोली खा ले तो निश्चित ही सिर दर्द मिट जाता है। इस वासा की जड़ और 200 ग्राम दूध, 30 ग्राम मिश्री और 5 नंग काली मिर्च का चूर्ण उसमें मिलाकर छान ले और इसका सेवन किया जाए तो खांसी, हिचकी मिट जाएगी। कैसी भी हिचकी हो वो बैठ जाती है। नेत्र रोग में भी ये बहुत ही लाभकारी औषधि है। नेत्र रोग, शिरा रोग, शिरो रोग, नेत्र रोग, शूल मिट जाएगा। ताजे वासा के पत्ते अगर मिल जाए तो उसका रस निकालकर
उसमें मधु और खंड मिलाकर सुबह शाम सेवन करें तो भयंकर होने वाला रक्तपित्त रोग उससे बहुत ही जल्दी से शांत हो जाता है और बहुत ही आराम मिलता है। त्रिफला, गिलोय, कटुकी, चिरायता, नीम की छाल और वासा ये सब साथ में मिला ले जल में और उसका काढ़ा बनाकर शहद मिलाकर उसको पीने से पांडु रोग उससे मिट जाता है। इसके पत्ते गर्म करके इसकी सिकाई की जाए तो संधिवात में भी बहुत ही लाभ मिलता है। इसके पत्तों के रस में मिश्री मिलाकर पीने से रक्त प्रदर मिट जाता है तथा इसका रस प्रतिदिन 1 सप्ताह लेने से भयंकर होने वाला जो जलोदर है वो भी मिट जाता है। उसके सूखे हुए पुष्प के चूर्ण को ले ले और उतने उसमें डबल बंग भस्म मिलाकर उसका सीरा और खीरा के साथ सेवन करे तो शुक्र प्रमेह को भी ये मिटा देता है। इसके पंचांग का रस निकालकर मधु और मिश्री मिलाकर पीने से कमला रोग भी नष्ट हो जाता है। इसके पत्ते ऋतु स्त्राव को नियंत्रित करता है। खरबूजे के 10 ग्राम बीज में अड़ूसे के पत्ते पीसकर पीने से मूत्रावरोध भी दूर होता है तथा पेशाब खुलकर आने लगता है। दोस्तों, अड़ूसा कफ के असंख्य रोगों को ये नाश करता है, इसलिए इसका बहुत ही हम प्रयोग करें तो बहुत ही लाभ मिलेगा। बहुत ही गुणकारी औषधि है, तो इसका प्रयोग जरूर करें और वीडियो को जरूर देखें। दोस्तों, नमस्कार।